बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल फराली व्लॉग्स। कैसे हैं आप सब? मैं तो बहुत मज़े में और मौसम एंजॉय कर रही हूँ। हम वापस आ रहे थे नूरलैन को लेके हॉस्पिटल से, तो रास्ते में इतनी तेज़ बारिश आ गई कि इस्लामाबाद तो पानी पानी हो गया। ये देखें, इतना पानी, मैं हैरान रह गई हूँ देख के। पर मौसम बहुत आउटस्टैंडिंग फिट किस्म का हो गया है। बस मेरे हस्बैंड कह रहे थे कि समोसे खाते हैं, तो मैं उन्हें कह रही थी कि रहने दें, समोसे नहीं खाने। ये देखें, मेरी हंसी निकल गई। मैं उन्हें कह रही थी कि समोसे भी गीले हो जाएंगे बारिश में, जितनी तेज़ बारिश है। तो पर ये देखें, रेन बहुत ज़्यादा, बड़े मज़े का मौसम था। आई होप सब इंजॉय कर रहे होंगे। तो मैं तो जी बस अभी घर आई हूँ, और आते ही मैंने सोचा कि आप सबको मौसम की कोई अपडेट दे दूँ। ये देखें, रेन, पानी ऐसे था, इतना पानी था कि बस क्या बताऊँ आपको। आई होप बाकी भी पाकिस्तान में हो रही होंगी रेन, बारिशें हो रही होंगी। तो मैं तो बस अभी हलवा बनाने लगी हूँ। मैं इनका मौसम इतना मज़े का है, तो इससे फ़ायदा उठाया जाए और कुछ ना कुछ बनाया जाए, और साथ ही कोई मज़े का चटपटा सा कोई खाना होगा। ये देखें, कितनी रेन थी, मैं आपको दिखा रही हूँ। और बादल, वो कहते हैं ना, बड़े बूढ़े एक जैसे बादल हुए हुए थे। तो बस एक ही तरह के बादल थे कि खूब बरसेंगे आज। वो कुछ लोग तो भी कहते हैं जुमेरात की झड़ी, तो ये वो इस तरह, बस इसी तरह का। पर आज जुमेरात तो नहीं है, खैर आज मंडे है। पर बड़ी फिट मौसम हुआ है, और बारिश तो बस कह रही है कि मैंने तो आज रुकना ही नहीं। स्टिल अभी तक हो रही है, मैं घर आ गई हूँ, लेकिन बारिश है कि थमने का नाम ही नहीं ले रही। तो आप लोग भी मुझे ज़रूर बताइएगा। आई होप आपको मेरा शॉर्ट सा स्वीट सा व्लॉग पसंद आया होगा। दुआ में याद रखिएगा। मिलेंगे न्यू वीडियो में। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक शेयर कीजिएगा। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।